कबूतरबाजी से बढ़िया शौक मैं किसी भी शौक को नहीं मानता, क्योंकि जब आप छत की सीढ़ियां चढ़ के ऊपर आते हो ना, नीचे की सारी टेंशनें नीचे ही रह जाती हैं, और जब आप अपने जानवरों को देखते हो, उस सुकून से बढ़िया सुकून कुछ भी नहीं होता। और साथ ही साथ में ऐसे ऐसे यार दोस्त आपको मिल जाते हैं जो ताउम्र आपके साथ